आपने इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स और इंग्लिश को किस तरीके से साउंड्स के साथ बच्चों को आप आसानी से सिखा सकते हैं। इस वीडियो में कौन कौन सी चीज़ें बच्चों को सबसे पहले मुतारिफ़ करवाना ज़रूरी हैं, इंशाल्लाह वो भी डिस्कस होंगी। और इस वीडियो को देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप अपने बच्चों को साउंड के साथ अल्फ़ाबेट्स सिखाना, ब्रिटिश एक्सेंट के साथ बच्चों को किस तरीके से इंग्लिश बोलना सिखा सकते हैं। तो ये आज का पहला लेसन है। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे कि सबसे पहले हम बच्चों को अल्फ़ाबेट्स की साउंड्स, उसका नाम और इसके साथ साथ उसकी शेप जो है उससे मुतारिफ़ करवाएंगे। ये देखें जी, सबसे पहले हम किसी भी शख्स या किसी चीज़ की शक्ल को देखते हैं और ये शक्ल हमें नज़र आ रही है। शक्ल जो है स्नेक की तरह है। दूसरे नंबर पे इसका नाम क्या है? इसका नाम है एस। इसका नाम है एस। और तीसरे नंबर पे इसकी जो साउंड है वो क्या है? जैसे कि स्नेक की साउंड निकलती है। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ एस? और शेप जो है वो आपके सामने नज़र आ रही है। तो आपने क्या करना है, ये तीन चीज़ें बच्चे को ज़रूर हर अल्फ़ाबेट से मुतल्लिक़ मुतारिफ़ करवानी है कि बच्चे को सबसे पहले शक्ल, उसके बाद उसका नाम और तीसरे नंबर पे उसकी साउंड जो है वो आपने ज़रूर मुतारिफ़ करवानी है। जी, आपने साउंड एस जो है वो सीख ली है। अभी हमारे पास नेक्स्ट जो ये आपको शक्ल नज़र आ रही है जी, व्हाट इज़ द नेम ऑफ दिस शेप? इसका नाम जो है वो ए है। इसका नाम क्या है? ए। और इसका साउंड जो है वो क्या है? ए। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ ए? इज़ ए। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ ए? इज़ ए। तो इसमें हमने देख लिया कि ये हमारे पास सेकंड अल्फ़ाबेट हमने आज सीखा। और उसके बाद थर्ड अल्फ़ाबेट जो है वो है टी। और व्हाट इज़ द साउंड ऑफ टी? इज़ थ। जैसे कि बच्चे को आप सिखा सकते हैं और इंशाल्लाह प्रैक्टिकली हम इसको परफॉर्म करके भी आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाएंगे कि इसको कैसे परफॉर्म करके आप बच्चों को जो है वो सिखा सकते हैं। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ टी? इज़ थ। और उसके बाद फोर्थ लेटर हमारे पास है जी, इसका नाम क्या है? आई। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ आई? इज़ ई। इसकी साउंड क्या है? ई। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ आई? इज़ ई। जी, हमने ये फोर्थ लेटर की साउंड भी सीख ली है। और उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट शेप नज़र आ रही है, हमें नेक्स्ट शेप क्या नज़र आ रही है? इसका नाम क्या है? पी। इसका नाम क्या है? पी। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ पी? इज़ फ। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ इज़ पी? इज़ फ। तो हमने ये जो फिफ्थ लेटर है इसकी साउंड, इसकी शेप और इसका नाम भी जान लिया। और लास्ट पे आज के लेसन का जो लेटर है वो ये शक्ल आपको नज़र आ रही है। इस शक्ल से आपने बच्चों को ज़रूर मुतारिफ़ करवाना है, क्योंकि ये शक्ल बच्चों को दिखाएंगे, उसके बाद इसका नाम बताएंगे। नाम क्या है इसका? व्हाट इज़ द नेम ऑफ दिस शेप? इसका शेप का नाम है एन। इस शेप का नाम है एन। एंड व्हाट इज़ द साउंड ऑफ एन? द साउंड ऑफ एन इज़ न। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ एन? इज़ न। तो आज हमने 6 लेटर्स की शेप्स को जाना और उसके बाद इन शेप्स के नाम को जाना और तीसरे नंबर पे हमने इनकी साउंड को जान लिया। तो डियर टीचर्स एंड पेरेंट्स, आज के इस लेसन में सिर्फ इतना ही आपको बताना था। नेक्स्ट लेसन में इन्हीं लेटर्स की परफॉर्मेंस के बारे में आपको बताया जाएगा कि बच्चे को आप किस तरीके से जो है परफॉर्म करके बताएं, कैसा आपका एक्शन होना चाहिए ताकि बच्चा अट्रैक्ट होकर इस चीज़ को ऐसे समझे कि जैसे ये हम गेम खेल रहे हैं। जी, आज के हमने 6 लेटर सीखे। सबसे पहला लेटर क्या था? एस। उसके बाद है ए। उसके बाद है टी। उसके बाद आई, पी, एन। दीज आर द 6 लेटर्स जिनकी हमने आज शक्ल से मुतारिफ़ करवाया बच्चों को और उसके साथ इनके नाम और इनकी साउंड से। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपको सिखाया जाएगा कि आपने इन बच्चों को परफॉर्म करके कैसे सिखाना है, उनको परफॉर्मेंस कैसे सिखानी है और हाउ दे स्पीक एंड हाउ दे यूज़ दिस एक्सेंट इन हिज और हर लैंग्वेज। थैंक यू। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।